दोस्तों नमस्ते। मेरे पास ये मोबाइल एक आया है। ये Redmi 6A मॉडल का है। ठीक है। इसका प्रॉब्लम है कि सब कुछ चल रहा है लेकिन साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है। इसको अभी मैं प्रॉब्लम आपको बताऊंगा। फुल वीडियो देखते जाइए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा चैनल को। ठीक है। अभी उसको स्विच ऑफ कर देते हैं। इसको अभी खोलते हैं। पहले मोबाइल खोलने से पहले ये खोल दीजिएगा सिम सॉकेट को। सॉरी मैं भूल गया था। अभी इस तरह से कवर खोलना है आराम से। ये देखिए अभी ये स्पीकर है। इधर स्पीकर है, इधर स्क्रू नॉट है। इसको अभी खोलेंगे। दोस्तों वीडियो पूरा देखिए, नहीं तो कुछ समझ में नहीं आएगा। ठीक है। स्किप मत कीजिए, फुल वीडियो देखिए। ये अभी स्क्रू खोल दिया है, देखिए। स्पीकर को चेक करेंगे अभी। ये स्पीकर देखिए, इसको चेक करेंगे अभी। मीटर को कंटिन्यूटी पर रख देगा। मीटर को रख देंगे। इसको अभी कंटिन्यू चेकिंग करेंगे। ये देखिए थोड़ा उठ रहा है। ये अच्छा है, दिख रहा है लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है, कम लेकिन बढ़ गया है उसका। आवाज़ नहीं निकल रहा है। कंटिन्यूटी अच्छा दिख रहा है।
ये देखिए नया डाल के देखेंगे। स्पीकर है। ये देखिए निकल दिया मैंने पुराना वाला को। ये बहुत रोस्ट गया है, इसके लिए आवाज़ बैठ गया है, उसका ख़राब हो गया। फिर अभी हम इसको अभी लगा देंगे। दोस्तों अभी थोड़ा वेट कीजिएगा, मोबाइल ऑन हो रहा है। रिंगटोन देखेंगे अभी बाज रहा है क्या। एक मिनट, मैं अभी सिम डाल देता हूँ। सिम डाल के नेट चला के देखेगा वीडियो ऑडियो, ठीक है। इसमें कुछ रिंगटोन नहीं है अभी अवेलेबल, मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अभी सिम डाल देगा, फिटिंग कर देता हूँ। नया डाल दिया तो देखेंगे।
मैं अभी फिटिंग कर देता हूँ। सिम डाल देता हूँ अभी। स्विच ऑफ करके ऑन करेंगे, अभी नेटवर्क आ जाएगा। फिर आपको दिखाता हूँ, टेस्ट करेंगे जो हमने स्पीकर लगाया है वो चालू हुआ क्या नहीं। थोड़ा रुक जाइए, थोड़ा ऑन हो जाने दीजिए मोबाइल को। दोस्तों मेरा चैनल को थोड़ा सब्सक्राइब कर देंगे तो मेरे को भी अच्छा लगेगा, आपको थोड़ा सपोर्ट मिलेगा। ठीक है, आपको लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को। अभी देखिए नेटवर्क आ चुका है, अभी यूट्यूब पे जाके देखेंगे साउंड आ रहा है क्या नहीं। अभी ये देखिए कुछ भी अभी ये देखिए दोस्तों साउंड आ चुका है अभी। दोस्तों यही प्रॉब्लम था स्पीकर का। इसको सब कुछ चल रहा है लेकिन साउंड नहीं आ रहा था। हमने कैसे स्पीकर चेंज करके लगाया। ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा चैनल को और लाइक करें, शेयर करें। ठीक है, ओके दोस्तों।
फिर मिलेंगे अगले प्रॉब्लम लेके, ठीक है। ये अभी वीडियो आज तक इतना था। जय हिंद, जय भारत।